सोहननगर के जंगल में रामू कालू अपनी पत्नी टोनी चिड़िया के साथ रहता था। वह मजदूरी करके घर का खर्चा चलाता था। रामू की एक बेटी थी टुनटुनी। टुनटुनी बहुत ही सुंदर थी। सभी उससे बहुत प्यार करते थे। टुनटुनी 2 साल की हो चुकी थी। उसका जन्मदिन आने वाला था। एक दिन टोनी अपने पति रामू कालू से कहती है, अरे सुनते हो जी, अगले सप्ताह टुनटुनी का जन्मदिन है। इस बार अपनी बेटी का जन्मदिन धूमधाम से मनाऊंगी और जंगल के सारे पक्षियों को बुलाऊंगी। तब रामू कालू कहता है, लेकिन टोनी, जन्मदिन मनाने में बहुत खर्चा आएगा और हम गरीब हैं, कहाँ से इतना खर्चा करेंगे। तब टोनी कहती है, मैं कुछ नहीं जानती, कैसे भी करके मुझे अपनी बेटी का जन्मदिन मनाना है। तभी वहाँ टुनटुनी आती है और माँ से कहती है, माँ, आप किसके जन्मदिन के बारे में बता रही हो। तब टोनी उससे कहती है, बेटी, हम तेरे जन्मदिन के बारे में बातें कर रहे हैं। तेरा जन्मदिन अगले सप्ताह में आने वाला है और मैं तेरा जन्मदिन धूमधाम से मनवाऊंगी। तो अपनी सारी सहेलियों को बुला लेना। तब टुनटुनी कहती है, ठीक है माँ, मैं अभी जाकर अपनी सारी सहेलियों को बता देती हूँ कि मेरी माँ मेरा जन्मदिन मनाने वाली है। तब टोनी उससे कहती है, अरे रुक, तो तेरा जन्मदिन अगले सप्ताह में आने वाला है, बाद में अपनी सहेलियों को बता देना। लेकिन टुनटुनी कहाँ मानने वाली थी। वो अपनी सहेलियों को बताने के लिए चली जाती है। टुनटुनी अपनी सहेलियों के पास जाकर कहती है, अरे पिंकी, अगले सप्ताह मेरा जन्मदिन है, तुम मेरे जन्मदिन पर जरूर आना। मेरी माँ बहुत बड़े बड़े केक लाएगी। तब पिंकी उससे कहती है, अरे जा जा, बड़ी आई जन्मदिन मनाने वाली, तेरी माँ तो गरीब है, वो क्या तेरा जन्मदिन मनाएगी। तेरा मन रखने को बोल दिया होगा। मुझे पता भी है आजकल केक कितना महंगा है। तेरे पापा की पूरे महीने की कमाई जन्मदिन मनाने में लग जाएगी। चली जा यहाँ से, गरीब कहीं की। टुनटुनी रोती रोती अपनी माँ के पास जाती है। अपनी माँ से कहती है, माँ, पिंकी ने मुझे गरीब कहा, मुझसे जलती है। उसने मुझे बोला कि तेरे माँ बाप गरीब हैं, वो तेरा जन्मदिन नहीं मना सकते। तब टोनी कहती है, देख लिया जी, ये पक्षी हमारी गरीबी का कितना मजाक उड़ाते हैं। उनसे हमारी खुशियाँ देखी नहीं जाती। तुम ऐसे करो, सेठ तोते के पास चले जाओ, कुछ रुपए उधार लेकर आओ। हम आज से टुनटुनी के जन्मदिन की तैयारियां शुरू करते हैं। तब उसका पति रामू कालू कहता है, ठीक है टोनी, तुम इतना कर रही हो तो मैं जा रहा हूँ और उधार लेकर आता हूँ। लेकिन पैसे उधार लेकर जन्मदिन मनाना अच्छी बात नहीं है। आखिर हमें कर्जा भी तो चुकाना पड़ेगा, कहाँ से हम उधार चुकाएंगे। तब टोनी कहती है, मैं कुछ नहीं जानती, मुझे तो किसी भी तरह से अपनी गुड़िया का जन्मदिन मनाना है। रामू कालू सेठ के पास पैसे उधार मांगने के लिए जाता है और सेठ से कहता है, सेठ जी, मुझे कुछ रुपए उधार चाहिए। मेरी बेटी का जन्मदिन आने वाला है और मेरे पास पैसे नहीं हैं। तब तोता बोलता है, देख रामू, तेरे ऊपर मेरे
बहुत सारे कर्ज पहले से हैं और मैं तुझे और कोई नया कर्ज नहीं दे सकता। रामू दुखी होकर घर आ जाता है और घर आकर यह बात अपनी पत्नी को बताता है। टोनी सेठ ने पैसे देने से मना कर दिया है। तुम टोनी का जन्मदिन मनाने की जिद छोड़ दो। तब टोनी कहती है, नहीं जी, मैंने पूरे मोहल्ले में सभी को बात बता दी है। अब अगर जन्मदिन नहीं मनाना तो हमारी बहुत बदनामी होगी। मैंने अपने आंगन में जो कद्दू का पौधा लगाया था उस पर बड़े बड़े कद्दू आ गए हैं। कल मैं उन कद्दुओं को ले जाकर बेच दूंगी और उसे बेचकर जो पैसे आएंगे उससे मैं टोनी का जन्मदिन मनाऊंगी। अगले दिन टोनी अपने आंगन में लगे हुए सारे कद्दू तोड़कर बाजार में बेच देती है और टोनी का जन्मदिन धूमधाम से मनाती है। तो बच्चों, इसी को कहते हैं कि अपनी मन की बात किसी को मत बताओ, क्योंकि अगर आप अपनी मन की बात पहले से बता देते हैं और आपका काम पूरा नहीं होता है तो लोग हंसी मजाक उड़ाने लगते हैं। इसलिए अपनी मन की बात किसी को मत बताइएगा। जो करना है आप अपने मन में रखिएगा और जब पूरा हो जाए तब किसी को बताना जरूरी उचित है। तो मिलते हैं इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय।